हेलो दोस्तों, मैं हूँ राहुल और मैं आपको बताऊंगा 180 मूव एंड सॉरी यार हेलीकॉप्टर मूव कैसे घुमाते हैं या फिर राउंड करते हैं, कैसे राउंड किया जाता है ये आप बताते हैं। एंड ऐसे स्लो, एंड देखो दोस्तों, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं, एंड कनेक्टिविटी जैसे कैच करना होता है ऐसे, ठीक है। दोबारा बताता हूँ, ऐसे यार दूसरी बना